अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हाज़िर हैं एक नई वीडियो के साथ मोटरस्पोर्ट डॉक्टर से। न्यू टायर्स की इंस्टॉलेशन की वीडियो है। ये हमारे पास TnT600i आई है, जिसके पुराने टायर्स बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं, एक्सपायर हो गए हैं। इनमें क्रैक्स भी आ चुके हैं। अब हमने टायर्स जो हैं रिमूव किए। रिमूव करने के बाद न्यू टायर्स इंस्टॉल किए हैं। ये हमने रेयर का टायर इंस्टॉल किया है और रेयर टायर बैलेंसिंग के बाद बाइक पे इंस्टॉल हो चुका है। अब है जी बारी फ्रंट टायर की। फ्रंट टायर भी जैसा कि आप देख सकते हैं उसमें क्रैक्स आ चुके हैं और ये फ्रंट टायर इंस्टॉलेशन के बाद इसकी बैलेंसिंग हो रही है। ये बैलेंसिंग के बाद इसमें वेट्स इंस्टॉल हुए हैं, न्यू वेट्स लगे हैं और टायर बिल्कुल बैलेंस है। ये देख लें, इसको हम रोटेट कर रहे हैं और ये रुक रहा है टायर। ये खुद से घूम नहीं रहा, क्योंकि जब टायर आउट होता है तो वो घूमना स्टार्ट हो जाता है। ये जी फ्रंट टायर इंस्टॉल हो चुका है। हमारी TnT600i रेडी है न्यू बूट्स के साथ। दिस इज़ द रेयर टायर। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।